स्वागत है आप सबका हमारे नए ब्लॉग में। आज हम आपको अपने किचन गार्डनिंग की शेयर कराएंगे। देखिए हमारे गार्डन में कितने सारे वाइट वाले बैगन आए हुए हैं। आज हम इन बैगनों की हार्वेस्टिंग करेंगे। ये हाथ से नहीं टूट रहा था, इसलिए हम चाकू का इस्तेमाल कर रहे हैं। एक एक करके हम सारे बैगनों की हार्वेस्टिंग कर लेंगे। देखिए कितने सारे बैगन हो चुके हैं। बाकी बातें नेक्स्ट ब्लॉग में करेंगे। धन्यवाद।